बहुत भाई लोग कमेंट कर रहे हैं कि तेरा से ना हो पाएगा, वीडियो मत बना। तो मैं भाई लोग से एक ही बात बोलने वाला हूँ कि मैं वीडियो बनाता रहा। अभी मेरे कम फॉलोअर है, इसलिए मेरा वीडियो भी वायरल नहीं जा रहा है, लेकिन कभी ना कभी होगा, वीडियो बनाते रहूंगा, कभी ना कभी एक वीडियो वायरल जाएगा, जिससे मेरे पास फॉलोअर भी आएंगे और मेरे पास सक्सेस भी मिलेगा। भाई लोग से यही बोलने वाला हूँ कि वीडियो बनाते जा, फल की चिंता मत कर, कभी ना कभी सक्सेस मिलेगा ही भाई। और आप लोग भी भाई फॉलो कर लीजिए भाई को, और चैनल को सब्सक्राइब भी कर लीजिए अगर यूट्यूब से देख रहे हैं तो। अब वीडियो कर लीजिए लाइक। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, बाय बाय।